आखिरकार लेट गया। कितना आरामदायक। फंसे हुए? अरे थोड़ा आगे बढ़ो, तुम पूरी तरह से रास्ता रोक रहे हो। मेरी मांसपेशियां पूरे दिन तनाव में रही हैं। क्या मैं थोड़ा आराम नहीं कर सकता? क्या तुम लड़ाई की तलाश में हो? जो भी हो, मैं तुम्हें हरा नहीं सकता। मैं नीचे वाले से कहूँगा कि मत हिलना। अरे पड़ोसी, ये धक्का मुक्की क्यों? हाँ, मैं धक्का दे रहा हूँ। तो क्या लड़ना चाहते हो? तुम दोनों किस बारे में बहस कर रहे हो? मेरे ऊपर बहस कर रहे हो? अगर हिम्मत है तो बाहर जाकर करो। ओह देखो, ये वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है। हर रात खर्राटे लेना बहुत ही परेशान करने वाला है।